रोटरी हैमर है। ये बार बार ये जो हैमर ड्रिल का बिट है ये बार बार फंस जा रहा है। थोड़ा सा गर्म हो जा रहा है तो ये अप डाउन नहीं करेगा, तो नहीं कर रहा है, नहीं निकल रहा है। इसमें एक भी छारा होता है, ये इस तरह हम निकाल दिए हैं इसको। ये नहीं निकल रहा है, निकल नहीं पा रहा है। इसको हम निकालेंगे, कैसे निकालेंगे मैं ये बता रहा हूँ। पहले ये 4 नोट दिया गया है, 4 नोट दिया है। इसको खोल लीजिए, इसको खोल कर इसको निकाल लीजिए ऐसा, तभी ये मतलब निकल पाएगा। ऐसे पेचकस से देखिए आराम से निकल गया। इसमें 4 नट है, इसको खोल लेना है। खोल रहे हैं 4 नट का। खोल लिया हूँ। ये निकालेंगे, इसको निकालेंगे। पहले इसको निकाल दीजिए, इसको निकालिए। रबड़ है, निकल गया। इसको निकाल दीजिए। निकल गया। इसके बाद क्या करना है, ये अंदर है, ऐसा लॉक होता है इसमें, ऐसा लॉक है अंदर। पेचकस से निकाल देना है, पेचकस से ऐसा निकालेंगे। दोनों ओर से दिया है, इसको निकालेंगे। निकाल रहे हैं। तभी ये निकलेगा, नहीं तो निकल नहीं पाएगा। इसमें समय लगता है।
निकल गया। इसको अब निकालेंगे इस तरह रख कर। इस तरह रखेंगे। निकालने वाला ये है, इस तरह रखेंगे। निकल गया, निकल गया है। ये जो यहाँ है ना, ये लोकल बिट है, इसीलिए दिक्कत कर रहा था। यहाँ देख लीजिए। अब इसको भी बनाएंगे, ग्राइंडर से बनाएंगे।